हेलो माय डियर फ्रेंड्स, बारिश के मौसम में बारिश से रिलेटेड कुछ कॉमन सेंटेंसेस सीखते हैं। बारिश होने वाली है, इट्स गोइंग टू रेन। हल्की बूंदाबांदी हो रही है, इट्स ड्रिजलिंग। बारिश हो रही है, इट्स रेनिंग। बहुत तेज बारिश हो रही है, इट्स पोरिंग। मुझे बारिश में भीगना पसंद है, आई लाइक टू गेट ड्रेंच्ड इन द रेन। मैं बारिश में भीग गई या भीग गया, आई गॉट ड्रेंच्ड इन द रेन। बारिश में भीगने को बोलते हैं ड्रेंच्ड, आई गॉट ड्रेंच्ड इन द रेन। इफ यू रियली like the video, then please hit like and don't forget to share it with your friends. Thank you so much.